देखो, पैसे कमाने के दो तरीके होते हैं। अगर आपके पास डिग्री नहीं है, आपके पास पढ़ाई नहीं है, एजुकेशन नहीं है, दो तरीके हैं पैसे कमाने के। एक तो नौकरी कर लो, जाते ही 15,000 रुपए की नौकरी करो, कहीं पे वॉचमैन बन जाओ, किसी की गाड़ी चला लो, किसी की ऑफिस के अंदर फील्ड की जॉब कर लो, कहीं पेंट्री में वर्क कर लो, आपको 15,000 रुपए, 16,000 रुपए, 18,000 रुपए की नौकरी लग जाएगी। हाँ, भूखे नहीं मरोगे, रोटी मिलेगी घर में खाने के लिए, सिर्फ रोटी। और कहीं आप शौकीन है बटर चिकन खाने के, तंदूरी चिकन खाने के, बढ़िया गाड़ी में घूमने के, तो व्यापार करना पड़ेगा। नौकरी करते हुए ये सब काम तो कर नहीं पाओगे तुम।